हेलो फ्रेंड, अपना होम रोज़ गार्डन दिल्ली वापडोला आज आपको दिखा रहे हैं अपनी छत पे जो कि फलों के पेड़ है। आप देख सकते हो भर भर के फल भी आए हुए हैं। आम, चीकू, अमरूद, बादाम, सेब, सब वैरायटी के पेड़ लगे हुए हैं। इसमें रोज़ के नहीं है, रोज़ के अलग से छत पे है। आप पहले भी देख चुके हो। आज आपको फलों के पेड़ दिखा रहे हैं। कितना अच्छा गार्डन लग रहा है, आप देख सकते हो। लाइक एंड सब्सक्राइब फ्रेंड।